पांडे इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबका स्वागत है। ये है 3055 ट्रांजिस्टर वाला एम्पलीफायर। आज हम इसको रिपेयर करेंगे। ये मेरे पास रिपेयर होने के लिए आया है। मैंने इसको रिपेयर कर दिया है। मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम हुआ था। इसमें आप देख रहे हैं इसका जो ये सेकंड पार्ट है उसका ये सभी ट्रांजिस्टर किसी ने निकाल लिया है। शायद ये पहले से ख़राब होगा और इसका शायद ये पीछे का भी ट्रांजिस्टर ख़राब है। इसका ये फर्स्ट पार्ट है, ये पार्ट, इसका ये पार्ट जो है ख़राब था। इसके स्पीकर के पॉइंट पे ये डीसी आउट कर रहा था। इसके स्पीकर के पॉइंट पे वोल्टेज आ रहा था। स्पीकर के पॉइंट पे वोल्टेज तभी आता है जब ये ट्रांजिस्टर ख़राब होते हैं या फिर इनमें से कोई ट्रांजिस्टर ख़राब होता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम था और मैंने इसको कैसे ठीक किया था। ये जो आप ट्रांसफार्मर देख रहे हैं, ये ट्रांसफार्मर भी इसका जला हुआ था, तो मैंने इसको भी चेंज किया है। पहले इसमें एल्युमिनियम का ट्रांसफार्मर लगा था, जो ये है, ये 18018 का 5 एम्पीयर का ट्रांसफार्मर है, जिसको मैंने चेंज किया है। अभी मैंने इसमें कॉपर का ट्रांसफार्मर लगाया है जो 18018 का 5 एम्पीयर का है। देखिए फ्रेंड्स, जब ये ट्रांजिस्टर जो आप ये पीछे का जो ये ट्रांजिस्टर देख रहे हैं 3055 वाला, अगर ये ख़राब होता है तो उसके साथ साथ ये जो आप ड्राइवर ट्रांजिस्टर देख रहे हैं, ये ट्रांजिस्टर भी ख़राब हो जाते हैं। इसमें ये ट्रांजिस्टर भी ख़राब था और ये दोनों भी ट्रांजिस्टर ख़राब था। उसके साथ साथ ये जो आप ये जो 10 ओम्स के आप रेजिस्टेंस देख रहे हैं, ये रेजिस्टेंस भी जला हुआ था। जब भी ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट होंगे तो ये दोनों ट्रांजिस्टर भी शॉर्ट होंगे और ये जो आप 10 ओम्स का रेजिस्टेंस देख रहे हैं ये भी ख़राब होता है और ये जो 100 ओम्स का रेजिस्टेंस है ये भी ख़राब होता है। अगर आपके पास ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है और आपने ये दोनों ट्रांजिस्टर चेंज कर दिया है और ये पीछे का भी ट्रांजिस्टर चेंज कर दिया है, उसके बाद भी आपका प्रॉब्लम ख़त्म नहीं हो रहा है, तो आप एक काम कीजिए, इन सभी ट्रांजिस्टर को एक साथ बदल दीजिए और अच्छे से चेक कीजिए। ज़्यादातर इसमें यही ख़राब होता है और सबसे ज़्यादा जो ख़राब होने वाली चीज़ है ये जो आप रेजिस्टेंस देख रहे हैं, ये रेजिस्टेंस सबसे ज़्यादा ख़राब होता है। इस बोर्ड में भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे किसी बोर्ड में BD 139 और 140 लगा होता है, लेकिन इसमें BC 548 लगा है। इस बोर्ड पे यहाँ पे लिखा हुआ भी है और ये सब BC 558 है। इस बोर्ड में सबसे ज़्यादा यही सब खराब होता है। इस सेक्शन में ये सब नहीं खराब होता है, लेकिन ये ट्रांजिस्टर खराब होते हैं और ये पीछे का ट्रांजिस्टर भी खराब होता है और ये जो आप रेजिस्टेंस देख रहे हैं यही खराब होता है। इस एम्पलीफायर को मैंने रिपेयर कर दिया है। इसमें ये जो दो ट्रांजिस्टर देख रहे हैं ये ख़राब था और ये पीछे का 3055 का ट्रांजिस्टर ख़राब था, उसको मैंने चेंज कर दिया है। अभी मैं आपको इसको बजा कर चेक करता हूँ, बजा के आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसको सप्लाई दिया है, मैं इसको ऑन करता हूँ। आप देख सकते हैं इसमें लाइट आ गया है। मैं इसको बजा के आपको दिखाता हूँ।
आप देख सकते हैं ये बज रहा है। अगर इसके रिपेयरिंग का आपको पूरा वीडियो देखना है तो मैंने अपने चैनल पे एक फुल वीडियो लगाया है, आप उसको जाकर देखिए। अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।